क्या मकड़जाल किसी के लिए काल बन सकता है? जी हां, यही हुआ मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में, जहां सिस्टम के मकड़जाल ने काल के समान काम किया है और 18 बच्चों की जान ले ली है। अगर आप भी अपने बच्चों के बीमार होने पर डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि यह खबर आप ही के लिए है। मामला मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा का है, जहां 18 बच्चों की जान एक जहरीले कफ सिरप की वजह से चली गई। वो बच्चे काल के गाल में समा गए। उनके माता पिता उनके जल्दी स्वस्थ होने के लिए उन्हें अस्पताल लेकर पहुंचे थे, लेकिन सिस्टम के मकड़जाल ने उन्हें काल के गाल में पहुंचा दिया। आखिर क्या है मामला, इस रिपोर्ट पे देख लीजिए। दवा के नाम पर जहर बांटने वाले हैवान, जहरीले सिरप ने ली 18 बच्चों की जान। आखिर कौन है 18 बच्चों का हत्यारा? कौन है 18 मौत का जिम्मेदार? मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा का परासिया। मौसम ने करवट ली तो बच्चों को सर्दी जुकाम ने जकड़ लिया। अस्पतालों के बाहर बच्चों की भीड़ लग रही थी। माता पिता अपने कलेजे के टुकड़ों को लेकर अस्पताल पहुंच रहे थे। सोच रहे थे कि डॉक्टर साहब दवाई देंगे तो बच्चा जल्द ही ठीक हो जाएगा, सर्दी खांसी खत्म हो जाएगी। लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके बच्चों को दवा के नाम पर जहर दिया जाएगा। उन्हें क्या पता था कि बीमारी खत्म करने के लिए गए थे, उनका बच्चा ही खत्म हो जाएगा। डॉक्टर बच्चों को पर्चे में एक सिरप लिख कर देते जाते हैं, जिसे पीते ही 1 या 2 नहीं, 4 या 5 नहीं, 8 या 10 नहीं, बल्कि 18 बच्चों की मौत हो जाती है। 18 घरों के चिराग बुझ जाते हैं। 18 बच्चों की तड़प तड़प कर जान निकल जाती है। कब सिर्फ पीते ही बच्चों की किडनी फेल होना शुरू हो गई, यूरिन बंद हो गई और फिर बच्चों की सांसें थम गई। और वो कफ सिरप था कोल्ड ड्रिंक। ध्यान से देखिए इस शीशी को। यही वो जहर है जो बच्चों को दवा के नाम पर दिया गया। यही है 18 बच्चों की मौत की जिम्मेदार। अगर आपके घर में, रिश्तेदारों के यहाँ, आस पड़ोस में किसी के घर पर यह सिरप दिखे तो तत्काल हटा दीजिए, क्योंकि ये दवा के नाम पर बंटने वाला सिर्फ और सिर्फ जहर है, जिसने छिंदवाड़ा से लेकर परासिया और परासिया से लेकर बैतूल तक मातम मचा दिया। कोई बच्चा 4 साल का था तो कोई 3 साल का। किसी ने अभी चलना भी शुरू नहीं किया था तो कोई बोलने की कोशिश कर रहा था। लेकिन बीमारी दूर करने के लिए जिन बच्चों को माता पिता अस्पताल लेकर पहुंचे थे, वो बच्चे अब हमेशा हमेशा के लिए उनसे दूर चले गए, क्योंकि ये कफ सिर्फ खांसी का नहीं था, बल्कि ये सिरप था मौत का। क्योंकि ये कफ सिर्फ दवा नहीं थी, बल्कि एक जहर था। जो हमारे जो ड्रग इंस्पेक्टर्स की एक टीम है, उसने पूरा ये लिया था कि उस बैच नंबर का जो जो दवाइयाँ हैं वो मेनली कहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में आई थी। तो उसमें उन्होंने पूरी जानकारी ले ली और जहाँ जहाँ पर भी गई हैं उन सभी को सभी जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उन सबको सूचना दे दी गई है कि आप इसको नहीं बेचेंगे। इसके अलावा हमने जाँच भी करवाई थी कि कुछ लोगों को बेचकर कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कुछ लोग इसको अभी भी सेल जारी रख रहे हैं। तो अभी ऐसा कोई कहीं से ऐसा नहीं पाया गया। पूरी तरह से इसकी बिक्री अभी बंद है।
वैसा ही कबीर के माता पिता भी सोच रहे थे बच्चा जल्दी ठीक हो, इसलिए परासिया ले गए। लेकिन अब वो इसे अपनी सबसे बड़ी गलती मान रहे हैं, क्योंकि जन्मदिन मनाने से पहले ही बेरहम मौत का शिकार हो गया। कफ सिरप बोलते हैं, वो सिरप दिए उन्होंने। 2 दिन वो दवा पिए। 22 तारीख को उनको, 23 को फिर उल्टी चालू हो गई। इसके बाद उन्होंने नागपुर रेफर कर दिए। कहानी खराब ही होती चली गई सर। 2 तारीख को बच्चे ने दम ही तोड़ दिया। यही बताया था कि बच्चे की दोनों किडनी काम नहीं कर रही है, उसकी यूरिन भी नहीं आ रही थी। बच्चा हमारा एक ही था, उसको बचाने के लिए हमने पूरी ताकत लगाई। गांव वाले से कर्ज लिए, रिश्तेदारों से कर्ज लिए, हमारे पास जो भी जेवर चांदी था सब बेच दिए। एक एक कर बच्चे दम तोड़ रहे थे, लेकिन प्रशासन कुंभकर्णी नींद में सो रहा था और डॉक्टर अपनी जिद पर अड़ा था, जिसे शायद इस बात का बिल्कुल भी दुख नहीं था कि उसकी एक गलती ने बच्चों की जान ले ली। ये जो कफ सिरप है ये आपने ही लिखा था? कुछ मरीजों को लिखा था, कुछ मरीजों को दूसरे। मैं एक ही कफ सिरप पे बेस्ड नहीं था। मेरे यहाँ पर कम से कम 10 से अधिक कफ सिरप लिखे जाते हैं। ये जितने बच्चों की डेथ हुई सबकी किडनी फेल हुई है जी। तो ये क्या वजह हो सकती है? हो सकता है कि कोई वायरल इन्फेक्शन हो सकता है। ये तो कॉन्फिडेंस है कि इसके द्वारा में इसमें हमने कोई ऐसी नेफ्रोटॉक्सिक ड्रग का यूज नहीं किया। यानी कि ये जो सिरप है इस वजह से किडनी फेल हुई है, ये कहना मुश्किल है। इसके लिए तो इस एक्सपर्ट जो फार्मेसी डिपार्टमेंट के लोग, एक्सपर्ट लोग हैं, वो ही बता सकते हैं। मैं अपने आप को इसमें कोई गुनाहगार नहीं मानता, क्योंकि मैंने ऐसा कोई गलत काम नहीं किया, कोई मैंने ऐसी नेफ्रोटॉक्सिक ड्रग नहीं लिखी पर्सनली मेरे हाथों से। परिजन बिलख रहे थे, रो रहे थे और बार बार बस एक ही सवाल कर रहे थे कि उनके बच्चों का हत्यारा कौन है। आखिर उनके बच्चों का कसूर क्या था? मौत का आंकड़ा बढ़ते ही प्रशासन की नींद खुलती है, जांच शुरू होती है और खुलासा होता है कि कोल्ड ड्रिंक सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई है। यह वही सिरप था जो डॉक्टर प्रवीण सोनी ने लिखा था। पुलिस डॉक्टर पर मामला दर्ज कर उसे हिरासत में ले लेती है। साथ ही उस कंपनी के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया जाता है जो कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाती है, क्योंकि खुलासा हुआ कि कोल्ड ड्रिंक सिरप में ऐसे केमिकल का इस्तेमाल किया गया जिसने बच्चों की जान ले ली। और ऐसा ही हुआ भोपाल से आई जांच रिपोर्ट में। कोल्ड ड्रिंक सिरप में डायथिलीन ग्लाइकोल पाया गया। इस कंपनी का प्लांट तमिलनाडु में है, लिहाजा तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट भी आ चुकी है, जिसमें खुलासा हुआ कि यह कंपनी जो केमिकल सिरप में मिला रही थी वो कहीं से भी दवाइयों के लिए सही नहीं था और यह केमिकल फार्मा ग्रेड का नहीं बल्कि इंडस्ट्रियल ग्रेड का था। मतलब इसे पेंट, नेल पॉलिश आदि चीजों में इस्तेमाल करना था, न कि सिरप में डालना था। और जब यह खुलासा हुआ तो सिरप बनाने वाली तमिलनाडु की श्रेसन फार्मास्यूटिकल कंपनी पर भी FIR दर्ज कर दी गई। रिपोर्ट प्राप्त होने के बाद BMO की रिपोर्ट पे से एक मुकदमा कायम किया गया है थाना परासिया में, जो कि धारा 105 BNS, 276 BNS और 27A ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत जो पंजीबद्ध किया गया है। और फर्दर उसमें जो एक डॉक्टर है, डॉक्टर प्रवीण सोनी, क्योंकि उनके द्वारा मैक्सिमम बच्चों का जो इसमें इलाज किया गया था और उनके द्वारा जो ये ड्रग है, जो प्रतिबंधित जो ड्रग है कोल्ड ड्रिंक, इसको जो प्रिस्क्राइब किया गया था, तो उनके प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर जो ट्रीटमेंट उन्होंने जो दिया है बच्चे के, उस आधार पर उनको भी इसमें आरोपी बनाया गया है। इधर सरकार पूरे मामले में संवेदनशील है। खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने छिंदवाड़ा पहुंचकर परिजनों से मुलाकात की, पीड़ित परिवारों को मुआवजे का ऐलान किया और जिम्मेदार अधिकारियों पर कार्रवाई की गई। मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटा दिया गया तो खाद्य एवं औषधि प्रशासन के उप संचालक शोभित कोष्टा, छिंदवाड़ा के ड्रग इंस्पेक्टर गौरव शर्मा, जबलपुर के ड्रग इंस्पेक्टर शरद जैन को सस्पेंड कर दिया गया। और जैसे कि जानकारी आई, तुरंत जितना हो सकता है प्रशासन के माध्यम से आज भी हमने ड्रग कंट्रोलर को हटाने का बताया है। डिप्टी ड्रग कंट्रोलर जिनकी जवाबदेही उनको सस्पेंड किया है।
इंस्पेक्टरों को भी सस्पेंड किया और दुख की इस घड़ी में खासकर जिस कंपनी से मल बन के आया है उस कंपनी के खिलाफ भी कार्रवाई तमिलनाडु सरकार से कहा कि वो उस पर कठोर कार्रवाई करे और उनने सारे प्रोडक्ट बंद करे। अब सवाल है कि आखिर बच्चों की मौत के लिए जिम्मेदार कौन है? क्या वो कंपनी जो अपने फायदे के लिए जहर बेचने से भी गुरेज नहीं कर रही थी? क्या वो डॉक्टर जो जानबूझकर जहरीली दवाएं लिख रहे थे? या फिर वो जिम्मेदार जिनकी नाक के नीचे दवा के नाम पर जहर बिकता रहा, जिनकी सरपरस्ती में जहरीली दवाएं बच्चों की जान लेती रही, लेकिन इन्हें इतनी भी फुर्सत नहीं कि वो दवाओं की जांच कर सके। कफ सिर्फ बनाने वाली कंपनी तो जिम्मेदार है ही, लेकिन इन बच्चों की मौत का कलंक इस सिस्टम के माथे पर लगा रहेगा, क्योंकि अगर सिस्टम समय रहते जाग जाता, इस जहरीली दवाई पर बैन लगा देता, तो शायद इन घरों का चिराग नहीं बुझता और इन घरों में मातम नहीं पसरता। बैतूल से शंकर राय के साथ छिंदवाड़ा से मुकेश तिवारी और दुर्गेश साहू की रिपोर्ट।